भारत के एक छोटे से गांव में एक पुरानी मान्यता है कि हर पूर्णिमा की रात एक काली बिल्ली इंसान का रूप ले लेती है और वह सिर्फ एक काम करती है, बदला। गांव की सबसे बुजुर्ग औरत थनकुंवर बाई का दावा है कि उसने अपनी आंखों से देखा वो बिल्ली उसकी बहू की तरह बात कर रही थी। पिछले 3 सालों में हर पूर्णिमा पर कोई ना कोई गायब हो गया और सबने गायब होने से पहले एक ही बात कही, कल रात वो काली बिल्ली मेरे घर आई थी। गांव के एक पुराने पुजारी ने बताया ये बिल्ली असल में उस लड़की की आत्मा है जिसे 20 साल पहले इसी गांव के लोगों ने मार डाला था। वो अब इंसान बनकर बदला ले रही है। आज फिर पूर्णिमा की रात है और उस बिल्ली को अब तक अपने 5 हथियारों में से 4 मिल चुके हैं। 5वां अभी भी इस गांव में है, शायद अगला वही हो। अगर आपको ऐसे ही रहस्य पसंद हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।